नोटिफिकेशन वाला है तो प्लीज़ चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, साथ ही बेल आइकन बटन भी दबा लेना है। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। मैंने पहले भी वीडियो बना के आपको बता दी थी, उसमें जितने उसमें इफेक्ट दिए गए थे उससे ज़्यादा इफेक्ट डाउनलोडिंग नहीं कर सकते दोस्तों। उसमें कुछ इफेक्ट नहीं मिलते भी हैं, जो आप वीडियो में यूज करना चाहते वो नहीं मिलते। तो आपको इफेक्ट कहाँ से डाउनलोडिंग करना है और भी नया तरीका दोस्तों, तो आपने यूट्यूब को ओपन कर लेना है। यूट्यूब को ओपन करने के बाद यहाँ सर्च टाइप पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। तो देखिए दोस्तों जैसे ही लाइब्रेरी सर्च करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन ही आ जाएगा दोस्तों, यूट्यूब लाइब्रेरी साउंड इफेक्ट आ जाएगा दोस्तों। उस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। देखिए दोस्तों 10 सेकंड के, 19 सेकंड के, जितने 25 साउंड इफेक्ट है या दोस्तों जितने भी यहाँ से करना चाहते हैं नए नए इफेक्ट, तो देखिए दोस्तों डाउनलोडिंग कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको चालू करके मैं एक इफेक्ट दिखा देता हूँ और किस प्रकार से आपको डाउनलोड करना है। इस प्रकार से देखिए दोस्तों आपको ये डाउनलोडिंग करना है तो यहाँ शेयर के ऑप्शन को पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको बिटमेट डाउनलोडिंग करना है। उस बिटमेट पे जाना है दोस्तों। आपको बिटमेट आप अभी तक डाउनलोडिंग नहीं किया तो प्ले स्टोर में जाकर बिटमेट को डाउनलोडिंग कर लेना। बिटमेट डाउनलोडिंग करने के बाद देखिए दोस्तों मेरा नेट स्लो चल रहा है, लेकिन इस वीडियो में आपको बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे म्यूजिक MP3 पे क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोडिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपका साउंड इफेक्ट डाउनलोडिंग हो जाएगा गैलरी में माई म्यूजिक में दोस्तों। अगर हमारी वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।